हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि ऐसी कौन सी मेडिसिन है जो आजकल जो कफ वगैरह चल रहा है, सांस वगैरह ज़्यादा लेने में परेशानी हो रही है लोगों को, और खांसी बहुत ज़्यादा चल रही है, सर्दी भी हो रही है, सर्दी जा ही नहीं रही, क्या करें। ठीक है, तो भाई उसके अंदर ऐसी एंटीबायोटिक चलाना रहती है जो कि उनकी जो फेफड़े हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम है, उसके अंदर जो बैक्टीरिया होते हैं उस पर ज़्यादा असर करे। तो भाई 3 ऐसी मेडिसिन बताऊंगा जो इन सभी बीमारियों पे काम करेगी। अगर किसी को कोई सी भी खांसी हो, बलगम वाली हो, सूखी खांसी हो, आप दीजिए उसको टसिनडिएमा साइरप, या फिर दे सकते हैं कॉफलेट हिमालय की, या फिर तीसरी जो साइरप है ग्रिलिंगटस एल। इन तीनों में से आप कोई सी भी दवाई चला सकते हैं। और चौथी आपको मैं एंटीबायोटिक बताता हूँ, उसका नाम है एजिथ्रोमाइसिन 500, और बच्चों में अगर देनी है तो 250 आप दे सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हो? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें।